हर दिन नई खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाएं। लेटेस्ट न्यूज़ सबसे पहले आपके पास। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। नमस्कार दोस्तों, एक्सप्लो हिंदी में आपका स्वागत है। पहला और नया BS6 इंजन वाला ट्रक मार्केट में कमर्शियल वाहन निर्माता कंपनी आयसर ने उतार दिया है। देश में 1 अप्रैल 2020 से सिर्फ नए BS6 वाहन ही बनेंगे, लेकिन कंपनी ने सरकार की इस हेडलाइन से पहले ही अपना नया मॉडल पेश किया है। कंपनी ने आयसर प्रो 2000 सीरीज लाइट ड्यूटी ट्रक को 2 वेरिएंट आयसर प्रो 2049 और आयसर प्रो 2095 XP को पेश किया है। केबिन के साथ आयसर प्रो 2049 वेरिएंट 1.8 मीटर आता है, जबकि आयसर प्रो 2095 XP में वेरिएंट 5 कार्गो ऑप्शन दिया गया है। इसमें 7 इंच टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम विद ब्लूटूथ, USB और ऑक्सन कनेक्टिविटी बिल्ट है। कंपनी ने इसमें फ्यूल कोचिंग सिस्टम भी दिया है, जिसकी मदद से ईंधन की बचत होगी। कंपनी के प्रोफाइल में यह एक स्मार्ट प्रोडक्ट है। कंपनी ने मुताबिक इन नए मॉडल्स में कार जैसा अनुभव मिलेगा और लंबी यात्रा के दौरान ज़्यादा आराम मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस अवसर पर वीआर कमर्शियल व्हीकल्स के MD और CIO विनोद अग्रवाल ने इस अवसर पर कहा कि हमारे लिए मोटर वाहन उद्योग को BS6 उत्सर्जन तकनीक के साथ इसके अगले विकास में शामिल करना बेहद गर्व का क्षण है। हमें हमेशा परिवहन दक्षता में सुधार करके उद्योग में आगे रहने के लिए अनुसंधान एवं विकास में सख्ती से निवेश करने में विश्वास किया है और प्रो 2000 श्रृंखला उस मिशन के लिए एक ग्राहकों की और ट्रक को लेकर कैसा रिस्पॉन्स मिलता है।